सर्दी खांसी बुखार की दवा बिना डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के नहीं मिलेगी। बेतवा भूमि यूज विदिशा। ये दवा लेने वाले व्यक्ति की पूरी जानकारी एसडीएम कार्यालय देनी होगी। कलेक्टर के नए आदेश में सभी मेडिकल स्टोर संचालकों को निर्देश दिया गया है कि वे अपनी दुकान पर आने वाले और सर्दी खांसी और बुखार की दवा बिना डॉक्टर के पर्चे के आधार पर ना दें। साथ ही जितने लोग भी इन दवाओं को ले रहे हैं उनकी पूरी जानकारी मई पते के एसडीएम कार्यालय में रोजाना देनी होगी। जानकार बताते हैं कि इसका उद्देश्य कोरोना के संभावित संक्रमित व्यक्तियों की पहचान करना भी है, क्योंकि कोरोना के प्रारंभिक लक्षण सर्दी खांसी और बुखार के जरिए ही दिखाई देते हैं। सामान्य तौर पर लोग मेडिकल से बिना डॉक्टर की सलाह के इन दवाइयों को लेकर ठीक होने का प्रयास करते हैं। वहीं इस पूरे मामले में मेडिकल स्टोर संचालकों ने व्यवस्था में सहयोग करने की बात तो कही है, पर रोजाना जानकारी देने की बजाय 2 से 3 दिन में जानकारी देने में खुद को सहज होने की बात भी कही गई है। उमेश सिंघल, अध्यक्ष केमिस्ट एसोसिएशन विदिशा। उसमें क्या है कि प्रतिदिन के जो आपके मरीज आएंगे उनका हमें डेटा लेना है, एक रजिस्टर में मेंटेन करना है और उसकी हार्ड कॉपी हमें एसडीएम कार्यालय में जमा करना है, जिससे कि प्रशासन को उसमें कोरोना से संबंधित मरीजों को डिटेक्ट करने में आसानी होगी। मतलब व्हाट्सएप पे नहीं देना हमें जानकारी, हार्ड कॉपी में देना है। और बस ये थोड़ा मतलब कठिन कार्यक्रम है, प्रैक्टिकली ये बड़ा असंभव सा है कि डेली की डेली हम जानकारी भेजें, क्योंकि हर व्यक्तिगत देना जानकारी। तो अगर मान लीजिए थोड़ी देर के लिए 150 केमिस्ट कर वो 100 के करीब चिकित्सक हो जाएंगे मेरी जगह, तो 250 कापियाँ डेली की डेली एसडीएम कार्यालय में जमा करना। तो अभी हम विचार कर रहे हैं, तो वरिष्ठ साथियों से भी विचार विमर्श करना है कि हम कलेक्टर साहब से ये निवेदन करें कि साहब 2 या 3 दिन में हम रोज़ के रोज़ का डेटा दे दें, जिससे कि मतलब लिखा पढ़ी कम हो जाए।